हाय फ्रेंड, मैं हूँ सूरज। आप देख रहे हो सूरज टेक। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आज मेरे पास अनबॉक्सिंग वीडियो HP लैपटॉप i3 7 जनरेशन। वन साइड है, दो 3 पॉइंट USB लाएगा और एक साइड 2 पॉइंट एक USB लाएगा। USB एक वाईफाई केबल, CD डायग्राम, एक फास्ट चार्जिंग चार्जर, चलिए ओपन करते हैं। जो मैं ऑनलाइन से परचेस किया वाली बारिश की वजह से पहले बॉक्स खोल लिया, इसलिए आपको अनबॉक्सिंग में दिखा 29,000 का लैपटॉप है। बहुत बढ़िया उसकी कीपैड है और टच पैड बहुत बढ़िया है। एंटी ग्लेजर डिस्प्ले है। साउंड क्वालिटी भी एवरेज, बैटरी बैकअप एवरेज, 5-6 घंटे चल जाएगा आपको मैक्सिमम। एवरेज यूज़ करेगा तब चल जाएगा। हाई गेमिंग करेगा तो 3-4 घंटे से ज़्यादा नहीं चलेगा। जल्दी मैं इसका फुल रिव्यू लेके आऊँगा आपके पास। आई होप मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।